तो भाई ये बंदा करने वाला है पिस्टल वर्सेस पेन चैलेंज। देखते हैं ये पिस्टल कितने पेन्स को डिस्ट्रॉय कर पाती है। ये तो शायद बीजीएम में नहीं थी गन। ग्लॉक 30 पिस्टल नाम है इसका। फायर कर ये दिया तो भाई ने। एक ही गिराया है। दो। दो तक हाँ, डैमेज दो पहुंचा तक है। डैमेज पहुंचा है भाई इसमें भी। ठीक है मतलब इतनी मजेदार पिस्टल नहीं लगी मेरे को तो यार, इतनी पावरफुल नहीं लगी। देखिए इसने इतना भी बड़ा यार छेद कर बड़ा दिया क्या। छेद करा यार। देखिए दो छेद कर दिए क्या पिस्टल ने, या पहले से टूटा हुआ था ये पेन। पीछे वाले का दिखाओ। नीचे वाला छेद गया भाई, ये बता रहा है भाई। तो पीछे। पीछे। नहीं, पीछे बस टच हुई नहीं है। भाई, पीछे वाले वो पेन को पार नहीं कर पाई ये पिस्टल। तो इस कमेंट्स में बताना आपको ये वीडियो कैसी लगी और आपकी फेवरेट पिस्टल कौन सी है बीजीएमआई में।